हेलो दोस्तों। आज हम आपको कफड्रिल सिरप के बारे में बताएंगे। यह सिरप इंटास कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसकी एमआरपी आपको 127 रुपये देखने को मिलेगी। इसके अंदर डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट होता है। इसका यूज तब किया जाता है जब किसी व्यक्ति के गले में खराश हो, नाकों में पानी बह रहा हो, छींक आ रही हो, सर्दी जैसे लक्षणों को दूर करने के लिए और खांसी को दूर करने के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है। इसको आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। यह एक बहुत ही अच्छा कफ सिरप है जो कि सर्दी जुकाम से राहत दिलाता है।